बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास डीसी इन्वर्टर कंप्रेसर के तमाम साइज़ तमाम नंबर अवेलेबल हैं। अगर किसी भाई को चाहिए नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपने फ्रिज की पिक्चर हमें शेयर करें, हम उसके फ्रिज के साइज़ के मुताबिक ही उसको कंप्रेसर इंशाल्लाह डिलीवर करेंगे। और इसके अलावा हमने अपने चैनल के ऊपर सादा फ्रिज को डीसी इन्वर्टर में कन्वर्ट करने की बहुत सारी वीडियो अपलोड कर रखी हैं। अगर आपने नहीं देखी आप हमारे चैनल को अभी विजिट कर सकते हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल शहजाद कूलिंग सेंटर। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अगर आपके पास एक डीसी इन्वर्टर फ्रिज है और उसके कंप्रेसर की किट ख़राब होगी, आप एक यूनिवर्सल इन्वर्टर किट लगाकर उसको स्टार्ट कर सकते हैं। मुकम्मल डिटेल इंशाल्लाह बताऊंगा। ये किट कितने की मिलेगी, कंप्रेसर कितने का मिलेगा और इस किट के साथ आप कौन कौन सी कंपनी के कंप्रेसर लगाकर इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। और आखिर में हम बात करेंगे कि हम अगर सादे फ्रिज को ये डीसी इन्वर्टर कंप्रेसर लगा दें तो ये कंप्रेसर कितने सोलर पैनल से चलेगा और ये कितना बिजली इस्तेमाल करेगा। देख सकते हैं मेरे हाथ में ये अमराको कंपनी का एक डीसी इन्वर्टर कंप्रेसर है और इसके साथ ये अमराको कंपनी की ओरिजिनल किट है जो इस टाइम ख़राब हो चुकी है। मैं इस किट को साइड पे रख देता हूं और इसके साथ ये यूनिवर्सल इन्वर्टर किट लगाता हूं। देखते हैं ये काम करती है या नहीं। दोस्तों, ये यूनिवर्सल किट की जो वीडियो बनाने का मेरा मकसद है वो ये है कि हमारे पास एक डीसी इन्वर्टर फ्रिज होता है, बाज़ औक़ात उसकी किट ख़राब हो जाती है, उसकी जेन्युइन किट नहीं मिलती तो परेशानी की कोई बात नहीं। हम उसके साथ ये यूनिवर्सल किट लगाकर उसको आसानी से चला सकते हैं। अगर इस किट की कीमत की बात करें तो ये 5500 से 6000 के दरमियान हमें आम मार्केट से मिल जाती है। अगर आप परचेज़ करना चाहें तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप जाकर इसको परचेज़ कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। ये देख सकते हैं मैंने कंप्रेसर के साथ ये यूनिवर्सल किट लगा दी है। कंप्रेसर अमराको कंपनी का है और उसके साथ जो किट लगाई है वो यूनिवर्सल किट लगाई है। और अब इस किट की मदद से मैं ये कंप्रेसर ऑन करता हूँ, आप देखेंगे बिजली का खर्चा इंतहाई कम होगा और इस यूनिवर्सल किट के साथ ये कंप्रेसर भी बड़े बेहतरीन तरीके के साथ रन करेगा। और अब आए आपको ये कंप्रेसर इस इन्वर्टर किट के ऊपर चलाकर दिखाते हैं। ये देख सकते हैं इसका टार्क लोड बिल्कुल भी नहीं है। एम्पायर मीटर की स्क्रीन के ऊपर आप अगर नोट करें तो 0.4 पॉइंट ये सिर्फ करंट ले रहा है, यानी सिर्फ 70 वाट के ऊपर ये इस टाइम चल रहा है। और दोस्तों, अगर हम बात करें कि हम इसको सोलर पैनल के साथ चलाना चाहें तो ये डायग्राम आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। अब सिर्फ 2 सोलर पैनल 180 वाट के ऊपर इसको बड़ी ही आसानी के साथ चला सकते हैं। अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि यूनिवर्सल किट के ऊपर हम कौन कौन सी कंपनी के कंप्रेसर चला सकते हैं। तो ये स्क्रीन के ऊपर कंपनियों के नाम शो हो रहे हैं। आप इन कंपनियों के कंप्रेसर आप इस किट के साथ बहुत ही आसानी के साथ चला सकते हैं। और दोस्तों, अगर इसकी वायरिंग की बात करें तो आप ये देख सकते हैं 4 तारें इसकी होती हैं, ब्लैक, ब्राउन, ब्लू और ग्रे। ये ब्राउन और जो ब्लैक है ये थर्मोस्टेट की मेन तार होती है और जो ब्लू कॉमन रहती है और ये सब्ज कलर की जो तार है ये इसकी अर्थिंग की तार है। बाकी सर्किट बेहतरीन है, बेहतरीन तरीके से वर्क करता है। ये आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक वोल्टेज प्रोटेक्शन डिवाइस है। अगर आपके पास एक डीसी इन्वर्टर फ्रिज है तो आप मेरी मशवरे के ऊपर उसको वोल्टेज प्रोटेक्शन डिवाइस लगाएं। इनके सर्किट सिर्फ और सिर्फ हाई या लो वोल्टेज होने की वजह से ख़राब होते हैं। आप वोल्टेज प्रोटेक्शन डिवाइस लगाएंगे तो आपके फ्रिज का सर्किट कभी नहीं ख़राब होगा। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको इन्वर्टर किट के बारे में मुकम्मल तरीके से गाइड किया। अगर आप फ्रिज रिपेयरिंग का काम करते हैं और मुख्तलिफ़ कंपनियों के कंप्रेसर आपने चेक करने होते हैं तो मैं पर्सनली आपको ये रिकमेंड करूँगा आप ये यूनिवर्सल इन्वर्टर किट लाजमी अपने पास रखें। ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाली है। और आखिर में हम बात करते हैं इस इन्वर्टर कंप्रेसर की प्राइस के बारे में। तो ये आज की जो डेट है इस डेट को ये 10,500 का आपको मिलेगा। अगर किसी भाई को चाहिए तो वीडियो में हमने अपना व्हाट्सएप नंबर शो कराया हुआ है, आप इसको बड़ी आसानी के साथ इस ऑर्डर कर सकते हैं। यही ख़ास बात है। ये देख सकते हैं कलाम मीटर के ऊपर इन्वर्टर कंप्रेसर का टार्क लोड नहीं है भाई। इसको आप छोटे से छोटे यूपीएस के ऊपर चलाओ, इसको 500 वाट के इन्वर्टर के ऊपर आप बड़ी आसानी के साथ चलाओ, इसको बैटरी के साथ चलाओ एक छोटा सा यूपीएस लगा के। बहुत ही कमाल के साथ ये चलने वाली चीज़ है और बहुत ही पैदारी चीज़ है। अमराको कंपनी का कंप्रेसर मैं बहुत ज़्यादा रेकमेंड करता हूँ। उसकी ख़ास वजह यही है कि ये कंपनी बड़ी पैदारी है। हायर वाले अब जेन्युइन जो कंप्रेसर डीसी इन्वर्टर इस्तेमाल कर रहे हैं वो अमराको कंपनी के कंप्रेसर इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत ही कमाल की चीज़ है और हमने बहुत ज़्यादा फ्रिज में इस्तेमाल इसको किया है। हमें अल्हम्दुलिल्लाह कहीं कोई शिकायत देखने को नहीं मिली। कूलिंग का रिज़ल्ट हमें ज़बरदस्त देखने को मिला। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में हमें एक प्यारा सा कॉमेंट और लाइक ज़रूर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।